देखो जब भी बारिश होती है हमारे प्रांगण में, हम लोग के आवास के सामने और परिसर में पूरे में पानी भर जाता है। इसकी सूचना हम लोगों ने अपने उच्च अधिकारी और बीओ साहब को भी दे चुके हैं और नगर पंचायत सीएमओ को भी कई बार जानकारी दे चुके हैं। उनके द्वारा आश्वासन मिला है किसी भी कार्रवाई। अभी कितने दिनों से ये स्थिति है? पिछले 1 हफ्ते 10 दिन से, जब से बारिश हो रही तब से लगातार ही समस्या है। अभी तक किसी ने ध्यान नहीं दिया? अभी तो ऐसा कुछ समझ नहीं आ रहा है।